बायां साइड के ट्यूब को हटा दिया और इससे ऑक्सीजन निकल रहा है और दाहिना साइड के ट्यूब में आप लोग देख रहे होंगे तेजी से जो गैस निकल रहा है वह हाइड्रोजन गैस है, यानी कि वाटर का इलेक्ट्रोलाइसिस हो रहा है। ये देखिए नीचे में मौजूद बैटरी से ही इलेक्ट्रिसिटी पास हो रहा है इस इलेक्ट्रोलाइटिकल सेल में। टेस्ट ट्यूब को उठा करके मैं हाइड्रोजन गैस बनने का स्पीड बढ़ा रहा हूँ। देखो अब कितना स्पीड से बन रहा है, और उठाइए। Your experiment is successful. हो गया एक बार हो गया और एक बार पॉप साउंड सुना दे 10th वालों को। देखिए इधर से ऑक्सीजन निकल रहा है, लेकिन मैं ऑक्सीजन को किसी ट्यूब में कैप्चर नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल हाइड्रोजन को कैप्चर कर रहा हूँ। ऑक्सीजन को भी इसी तरह से ट्यूब लगा करके कैप्चर किया जाता है। हंस रहे हैं ये सब आप लोग के इसको।